यह बतख बेड को रस्सी से बांधकर सोने जाता है, लेकिन तभी उसकी बेड का सारा पुर्जा उड़ जाता है। खराब हो जाएगा, मैं माँ बहन पे आ जाऊंगा मैं। तो यह दूसरे कमरे में जाता है और गुदगुदी तकिया लगाकर सिर रखता है। अब मैं सो रहा हूँ, लेकिन तकिया फट जाता है। अरे दादा रे। बड़ी मशक्कत के बाद बेड में आराम से लेट पाता है। तभी पड़ोस में रखी घड़ी तो ये अंदर से उठाइए ना। फिर चद्दर तान कर सोता है तो मटके से बजने लगता है। उठाकर बाहर फेंक देता है तो रिवर्स मारकर इसके मुंह में घुस जाता है। फिर इसके अंदर से बजने लगता है। जाते जाते वीडियो को लाइक करना ना भूले।